सिर्फ कफ सिरप से आपकी खांसी कभी ठीक नहीं होगी, कभी कभी बढ़ती भी है। ये सुनने में गलत लगेगा लेकिन सच यही है। नमस्ते, मैं डॉक्टर आनंद सराफ, चेस्ट स्पेशलिस्ट। खांसी होती है और हम क्या करते हैं, डॉक्टर के पास जाने के बदले हम लोग सीधा मेडिकल शॉप में जाते हैं और कफ सिरप ले लेते हैं। कुछ दिन रिलीफ मिलता है, फिर खांसी वापस आ जाती है। ये साइकिल महीनों तक चलती रहती है और असली वजह कभी ढूंढ नहीं पाते। कफ सिरप सिर्फ सिम्टम को दबाती है, कॉज तो कुछ अलग होता है। खांसी एक सिग्नल है, बॉडी कह रही है कि अंदर कुछ गलत है। एसिड रिफ्लक्स, एलर्जी, अस्थमा, टीबी, इनमें से कुछ भी हो सकता है और ये कफ सिरप से कभी कभी डायग्नोस नहीं होता है। अगर 1 महीने से ज़्यादा कफ सिरप ले रहे हो तो अभी बंद करो और डॉक्टर के पास जाके असली वजह ढूंढो।